हेलो गाइस, वेलकम आप सभी का मेरे चैनल बाइस्ड वर्सेस अनबाइस्ड रिव्यूज़ में। तो ये है मेरी ट्राइम स्पीड 400 और जैसे ही मैंने अपने 5000 किलोमीटर सक्सेसफुली कवर कर लिए थे तो मैंने एक वीडियो डाल दिया था। पर इसमें 6000 किलोमीटर 6500 किलोमीटर मैंने रन की तो फिर एक प्रॉब्लम क्रिएट होगी। वो प्रॉब्लम क्या थी कि इसकी इंजन से नॉइस आने लगी थी। नॉइस वो कैसे आती है, अब मैं आप लोगों को वो बताता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मेरे को वीडियो शेयर की और पूछ रहे हैं कि भाई मेरी बाइक बताओ नॉर्मल है या नहीं है। तो अब मैं सबसे पहले बताता हूँ कि जब वो नॉइस आएगी तो आपको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। एक तो 60-70 की स्पीड पे अगर आप सिक्स्थ गियर में फिफ्थ गियर में भी चला रहे हैं तो आपके फुट पैड पे और हैंडल बार में वाइब्रेशन आ जाएगी। सबसे बड़ा एक आपको सिम्टम ये दिखेगा कि आपकी बाइक में वो नॉइस है या नहीं। और धीरे धीरे आप जैसे ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करते जाएंगे बाइक के साथ तो आपको एक टाइटनेस फील होने लग जाएगी इस साइड, चैन स्प्रॉकेट की साइड। प्रॉपर आपको पता लगने लग जाएगा कि बाइक की चैन में बहुत ज़्यादा टाइटनेस आ गई है और वो प्रॉब्लम आप समझ लीजिए कि आपकी बाइक में आ चुकी है। अब सेकंड पॉइंट में बात करते हैं कि वो प्रॉब्लम थी क्या। वो प्रॉब्लम भाई इसके अंदर क्या है कि जो ट्राइम्प वालों ने मेरे को बताया, मैंने वहाँ पे इंजीनियर से भी बात की ट्राइम्प के और वर्कशॉप मैनेजर से भी, और वहाँ पे जो काम कर रहे हैं लड़के उनसे भी बात की थी। तो उन्होंने मेरे को बताया कि सर जब बाइक नहीं आती है, बिल्कुल ब्रांड न्यू इंजन होता है, तो क्या है पीछे से जो शिम्स हैं वो शिम्स ऑलरेडी बहुत टाइट आते हैं। तो अब हम करते क्या हैं कि ये बाइक के लिए डिजिटली एडजस्ट करते हैं हम, ट्राई करके सॉफ्टवेयर से कि वो डिजिटली एडजस्ट हो जाए शिम्स। कुछ बाइक में वो डिजिटली एडजस्ट हो जाते हैं और कुछ में क्या है कि हमें पर वालों को ये इंजन का अपर हेड खोलने के लिए ये सर्विस सेंटर वालों को तो ट्राइम से परमिशन लेनी पड़ती है, जिसमें उनको 1-2 दिन लग जाता है। तो भाई वो 1 दिन की परमिशन के बाद क्या करते हैं, ये हेड खोलते हैं। इस हेड में होती है शिम एडजस्टमेंट। कुछ बाइक में जैसे वो टाइम के साथ मैनुअली हो जाती हैं और कुछ में वो मैनुअली नहीं होती, तो ऑटोमेटिकली नहीं होती, तो वो मैनुअली खोल के फिर सेट करनी पड़ती है। मेरी बाइक में भी सेम दिक्कत वही थी। मेरी बाइक में उन्होंने बताया कि सर अब हमारे पास कंप्लेंट रजिस्टर्स हो रही हैं, तो अब हम क्या कर रहे हैं कि हम जो भी हमारे पास बाइक आ रही है जिसमें भी ये साउंड की प्रॉब्लम है, हम मैनुअली सिम्स को एडजस्ट कर रहे हैं। तो भाई मेरी बाइक में अब क्या है कि अब किसी भी प्रकार की कोई छिक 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 की कोई नॉइस नहीं है। तो अब मेरी बाइक जैसे पहले ब्रांड न्यू थी वैसे ही इंजन नॉइस है और वैसे ही वो परफॉर्म कर रही है। मेरे को प्रॉब्लम क्या आने लगी थी कि 80-90 की स्पीड पे भी इसके हैंडल बार में वाइब्रेशन आ गई थी सिक्स्थ गियर पे। ये बात सर्विस सेंटर वालों ने खुद एक्सेप्ट की है, भाई साहब आपकी बाइक में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन थी, हमने भी नोटिस किया। और वो धीरे धीरे जो चैन स्प्रॉकेट ये ऐसे ये पूरा सिस्टम आपको फील होने लग जाएगा कि बाइक में पूरी एक टाइटनेस आ गई है और ज़्यादा पावर लग रही है बाइक की, उसको रेव कर रहे हैं और वाइब्रेशन आपकी अच्छी खासी हैंडल बार में आपको नोटिस हो जाएगी। हम थर्ड पॉइंट पे बात करते हैं कि आप ये प्रॉब्लम सॉल्यूशन कैसे करवाएं, क्योंकि आप लोग अगर सर्विस सेंटर जा रहे हैं, क्योंकि मेरे को आज भी मेरी व्हाट्सएप पे किसी से बात हो रही थी तो वो बोल रहे थे कि सर वो कह रहे हैं कि ये बहुत नॉर्मल है, ये बहुत नॉर्मल है। भाई मैं भी इससे पहले, मैं नाम नहीं ले रहा, एक सर्विस सेंटर पे गया था तो उन्होंने मेरे को यही बोल दिया कि सर हमें तो कोई नॉइज़ नहीं आ रही, हमें तो कोई नॉइज़ नहीं आ रही। फिर जो मैंने अलग से वीडियो शेयर की और मेरे एक सब्सक्राइबर हैं चैनल के, उन्होंने मेरे को बताया कि सर आप वहाँ चले जाइए, मेरी बाइक में भी सेम प्रॉब्लम आ गई थी, तो उन लोगों ने मेरी ठीक कर दी। तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको क्या करना है, आप ट्राइम की ऐप पे जाइए। ट्राइम की ऐप पे जाइए और जो आपके पास नियर बाय एक उसमें ऑप्शन है कंप्लेंट्स का, वहाँ कंप्लेंट डालें, वहाँ इशू डालें। अगर आप वहाँ कंप्लेंट इशू डाल देंगे ना तो वो ट्राइम के सर्विस सेंटर वाले आपको कॉल करेंगे और जब तक आप अपनी पूरा वो OTP वगैरह जो आता है मोबाइल नंबर पे तब तक नहीं देंगे, तब तक आपकी कंप्लेंट पेंडिंग रहेगी। तो आपको वो प्रोसीजर फॉलो करना है, ऐप के थ्रू कंप्लेंट रजिस्टर कराइए और आप इशू लिखिए और आप बताएं उनको कि ऐसे ऐसे मेरी बाइक में नॉइस आ रही है। और अब देखिए, मैं अब आपको एक क्लिप दिखाता हूँ कि मेरी बाइक में वो नॉइस जब थी तो कैसी साउंड आ रही थी। तो अब अभी ये क्लिप चेक कीजिए। और मैं अब आपको सुनाता हूँ कि आज मेरी बाइक की साउंड कैसी है, वो टिक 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 की नॉइज़ ख़त्म हुई है या नहीं हुई है।
एक बार मैं ऑन कर लेता हूँ बाइक को। अब देखिए, अब वो जनरेटर से चल रहा था ना, वो बिल्कुल भी नहीं है इसमें रन। अब इसकी नॉर्मल आवाज़ है, वो कोई खिच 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 किसी टाइप की कोई नाउस नहीं है। अब देखिए, अब देखिए, अब देखिए, पास से तो अब मेरी बाइक में कोई भी नॉइज़ नहीं है। और अब मैं, जैसे मैंने वीडियो बहुत जल्दी नहीं की डालने में, मैंने इसको 200-250 किलोमीटर ही राइड की पहले, क्योंकि मैं इसको टेस्ट करके ही आप लोगों को प्रॉपर एक बताना चाह रहा था कि मेरी प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं, वो जो शिम की दिक्कत थी। तो शिम एडजस्ट कर दिए अब उन लोगों ने। अब इसके अंदर कोई भी साउंड नहीं है भाई, किसी भी टाइप की अनइवन। और जो बाइक में स्मूथनेस है और वाइब्रेशंस हैं, और जो मैं चैन स्प्रॉकेट की साइड आपको टाइटनेस बोल रहा हूँ कि फील होने लग जाएगी, अब कोई भी दिक्कत नहीं है भाई इस बाइक के अंदर। प्रॉपर ये अपनी जो मैंने ब्रांड न्यू ली थी वैसी कंडीशन में रिस्टोर हो गई है। तो फोर्थ में हम बात करते हैं कि अगर आप उस प्रॉब्लम के साथ प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं। भाई आप, जैसे मेरे पास अभी बहुत सारी वीडियोस है बैक टू बैक, मेरे पास बहुत सारा मैंने ग्रुप में भी डाल रखी है। वो इसीलिए डाल रखी है कि आप सर्विस सेंटर जाएं तो आपको सर्विस सेंटर वाले ये ना बोले कि भाई ये तो नॉर्मल आवाज़ है, बाइक की ऐसा आवाज़ तो करेगी। इसीलिए मैंने बहुत सारे लोगों से जिनकी आइडल बाइक अभी बाइक में वो नॉइस नहीं है और परफेक्ट चल रही है, उस नॉइस के साथ उनको कंपैरिजन वीडियो दिखाया कि एक ये बाइक है और एक मेरी बाइक है और एक ये अदर बाइक्स हैं जिनमें नॉइस है। एक स्क्रैम्बलर 400X में भी, वो कर्नाटक से हैं भाई, उनकी में भी प्रॉब्लम है। और वो सरासर भाई, आप जब उसको एक, जो हमने एक स्टैंडर्ड ट्राइम्फ की वीडियो ले रखी है जिसमें इंजन नॉइज़ वगैरह कोई नहीं है, वो शिम बिल्कुल प्रॉपर अपनी जगह एडजस्ट है, तो उससे कंपैरिजन करके आपको दिन रात का फ़र्क पता लग जाएगा। और जो चला रहा है बाइक भाई, वो तो वैसे ही बता देगा जिसने 7-8 हज़ार किलोमीटर चला लिया कि मेरी बाइक में क्या प्रॉब्लम है। तो मैं जैसे गुड़गांव ट्राइम पे था, तो वहाँ मिस्टर पवन थे एंड साहिल थे। ये बात उन्होंने भी खुद एक्सेप्ट की कि सर आप इस बाइक के बारे में हमसे ज़्यादा जानते होंगे क्योंकि आप इसके साथ इतना टाइम स्पेंड कर चुके हैं, तो हम इस तरह से इग्नोर नहीं कर सकते। तो उन्होंने तुरंत एक्शन लिया भाई। उन्होंने पहले तो खुद ट्राई किया कि डिजिटली ट्राई करते हैं कुछ सॉफ्टवेयर से वगैरह से, अगर एडजस्ट हो रही है तो उन्होंने सब कुछ चेक किया भाई। और फिर उन्होंने मेरे को प्रॉपर टाइम टू टाइम इन्फॉर्म किया कि सर अब आपकी बाइक पे ये स्टेप है, अब ये स्टेप है। तो उन्होंने हमें मेरे को बताया कि इंजन हेड खोल के हमने शिम एडजस्ट किए हैं मैनुअली आपकी बाइक में। तो उसकी कोई कॉस्ट नहीं लगी भाई। आप भी जाएं टाइम के सर्विस सेंटर से और वीडियो दिखाएं जिसमें शिमिंग नॉइज़ है। और ये जो सितंबर का अलॉट है, मेरी बाइक सितंबर में मैंने ली थी, उस अलॉट में अब बहुत सारी ये शिमिंग की प्रॉब्लम है, वो आ रही है स्पीड 400 में। और जो वो 1 महीना लेट आई थी शायद स्क्रैम्बलर 400X, उसमें भी आ रही है भाई शिमिंग की प्रॉब्लम बहुत सारी बाइक में। उससे वाइब्रेशन बढ़ रही है आपकी बाइक में, चेन अलग से ही टाइटनेस हो रही है, स्मूथनेस बाइक की बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो भाई आप जाएं और रिजोल्यूशन लें। ये एक शिमिंग प्रॉब्लम है, वो शिम इसके अंदर होते हैं अपर हेड के अंदर, वो एडजस्ट हो जाते हैं। कुछ बाइक में क्या है कि चेन टेंशनर भी चेंज हो रहा है, जिनका चेन टेंशनर ख़राब है। मेरी में चेन टेंशनर ठीक था, शिम एडजस्ट की थी। तो जो मेरे यूट्यूब पे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने कमेंट में बताया था उन उनका चेन टेंशनर भी चेंज हुआ और उनका जो है क्या बोलते हैं शिम भी एडजस्ट हुए। तो उनके में दो प्रॉब्लम थी। तो आप बेफिक्र रहें। अब ट्राइम की तरफ जैसे हमने ट्वीट भी किया, आपने, थैंक यू गाइज़, जो रीपोस्ट की वो वीडियो बार बार, उसी की वजह से ट्राइम्फ ने मेरे को बैक टू बैक मैसेज किए कि वी अपोलोजाइज़ और हम इस पे काम कर रहे हैं, हमें थोड़ा टाइम दीजिए। तो ट्राइम्फ प्रॉपर भाई अब अपने कस्टमर को इसको लेके बहुत सेंसिटिवली इस इशू को ले रही है। तो आप थोड़ा सा एफर्ट कीजिए। अगर आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हो रही है तो आप, अगर यहाँ NCR से हैं तो आप वन ट्राइम्फ गुड़गांव जाएं, मिस्टर साहिल, और मुझसे मिलिए, अपनी प्रॉब्लम बताए। भाई बहुत जेन्युइन उन्होंने मेरी प्रॉब्लम को सॉल्व किया। ये कोई प्रमोटेड वीडियो नहीं है। मेरे को अब तक 2 ट्राइम्फ बहुत ज़बरदस्त लगे, एक वन ट्राइम्फ गुड़गांव, एक ट्राइम्फ चंडीगढ़। बहुत ही ज़बरदस्त भाई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं अपने कस्टमर को।
अब 5th पॉइंट पे बात करते हैं कि वो प्रॉब्लम आपको कैसे पता लगेगी कि वो अब धीरे धीरे स्टार्ट हुई है। देखो, जब मैं बाइक चला रहा था, जब मैं इसको 2000 आरपीएम तक, क्योंकि जो वो अपडेट है वो आ चुका था स्टॉलिंग का, उससे स्टॉलिंग बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। 2000 आरपीएम पे मेरी बाइक को चला रहा था और उससे ऊपर थोड़ा सा भी गियर डाल के एक्सेलरेट कर रहा था तो मेरी बाइक में अलग ही नॉइज़ आ गई थी। एक स्टैंडर्ड नॉइज़ होती है बाइक की, और एक जो है उस नॉइज़ के साथ। और मेरे को लग रहा था कि वो कहीं भाई आसपास इधर से ही एग्जॉस्ट में इधर से ज़्यादा लग रही है, वो क्लिक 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 इस टाइप की नॉइज़ आ रही थी। तो भाई मैंने काफ़ी टाइम तक 15-20 दिन तक उसको चलाया ऐसे ही, क्योंकि मैंने तो आदत ही डाल ली थी कि अब तो भाई ये थोड़ा टाइम, क्योंकि सर्विस सेंटर बहुत दूर है, तो मैंने आदत सी डाल ली थी। तो मैं इसको 2000 आरपीएम तक ही चला रहा था और लोग पूछ भी रहे थे कि भाई ये नई बाइक है, इसके एग्जॉस्ट से ज़्यादा साउंड वो टिक टिक की अलग से ही लोग आइडेंटिफाई कर रहे थे। तो मैंने कहा कि भाई इसमें थोड़ी सी इशू है, मैं इसको सॉल्यूशन करवा के फिर आपको बताता हूँ। तो अब क्या है कि अब मेरे को पता लग रहा है कि भाई दिन रात का डिफरेंस आ गया बाइक में शिम एडजस्ट होने के बाद। शिम किसी की अच्छी तरह से वैसे ही एडजस्ट हो जाती है और किसी की नहीं होती है। तो आप बेफिक्र रहें, ट्राइम्फ ने बहुत ही इस बात को ध्यान से सीरियसली लिया है और अब आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बेफिक्र रहें। आप कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे ऑफिशियल इंस्टाग्राम चैनल के हैंडल पे, आपको तुरंत मैसेज मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, रिलैक्स रहिए। और अगर ज़्यादा ही कुछ आपके सर्विस सेंटर वाले नहीं मान रहे हैं तो हम और आगे फर्दर रीपोस्ट करेंगे वीडियोस को जो मैंने शेयर किए ट्विटर पे। तो गाइज़ आप सपोर्ट कीजिए, यही एक कम्युनिटी का फ़ायदा है। जैसे उस भाई ने मेरे को बताया कि भाई अगर आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वहाँ उस सर्विस सेंटर नहीं हो रहा तो मैंने वहाँ से करवाया है, आप वहाँ चले जाएं। और उस भाई को थैंक यू, उसने स्पेसिफिकली नाम भी बताया कि आप साहिल से मिल लीजिए, आपकी प्रॉब्लम का तुरंत सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो भाई थैंक यू साहिल, थैंक यू मिस्टर प्रवीण, भाई बहुत ज़बरदस्त काम किया मेरी प्रॉब्लम। हालांकि वो आज भी मेरे को पूछ रहे थे कि सर अब तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई। मेरा कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, मज़ा आ गया अब चला के। तो अब मेरी बाइक को चला के मेरे को डबल मज़ा आ रहा है, अब मेरी वो टेंशन ख़त्म हो गया है। तो आपकी में भी अगर वो शिम की नॉइस की प्रॉब्लम आ रही है तो आप जाएं सर्विस सेंटर से और उनको स्टैंडर्ड जो वीडियो हैं, जैसे अब मेरी बाइक की जो इसमें मैंने आज वीडियो सुनाई आपको वो, और जो क्लिप है मैं वो लास्ट में डाल भी दूंगा, वो दोनों सुनाना कि ये वही बाइक है जो ठीक हो गई है। तो इससे क्या होगा कि सर्विस सेंटर वालों को मानना पड़ेगा और वो आपकी बात को कंसीडर करेंगे। अगर नहीं कर रहे हैं तो आप फिर से आइए, हम फिर से रीपोस्ट करेंगे आपके लिए वीडियो ट्विटर पे। और हम एक साथ हैं भाई, ट्राइम्फ के सभी ऑनर्स, और हमने पैसा लगाया भाई, 3-3 लाख रुपए लगा के बैठे हैं। तो यही एक आज सोशल मीडिया की पावर है भाई, हम एक साथ अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशन निकालेंगे। थैंक यू जिन्होंने भी, जिस भाई ने भी, थैंक यू भाई जिसने भी मेरे साथ मेरी वीडियो को रीपोस्ट किया, थैंक यू सो मच। अब 6th पॉइंट पे मैं बात करना चाहता हूँ कि मैंने वहाँ पे जो ट्राइम के बंदे थे उनसे बहुत ब्लंटली पूछा, भाई ये बताइए इसके अंदर ट्राइम का जो प्रॉपर इंजीनियरिंग है या नहीं है। तो भाई उन्होंने बताया कि सर इसमें क्या है कि ट्राइम्फ ने ही पूरा प्रोडक्ट दिया है, ट्राइम्फ की तरफ से ही है ये, बस बजाज उसको असेंबल कर रहा है। जो इसके मेजर पार्ट हैं, जो बहुत ही क्रूशियल पार्ट्स हैं, वो सारे बाहर से आ रहे हैं, बजाज मेकिंग नहीं कर रहा, ये प्रॉपर ट्राइम्फ का प्रोडक्ट है। मैंने बहुत ब्लंटली पूछा था कि भाई तुम ये बताओ कि वे बजाज के नाम से, वो ट्राइम्फ के नाम से बजाज प्रोडक्ट बना रहा है, इंजीनियरिंग सब वो कर रहा है क्या, या रियलिटी में ये ट्राइम्फ का है। तो उन्होंने बताया कि सर असेंबलिंग बजाज कर रहा है और सेल्स में हेल्प कर रहा है बजाज ट्राइम्फ की, और क्या बोलते हैं कि ये प्रॉपर प्रोडक्ट जो इंजीनियरिंग है इसके अंदर वो ट्राइम्फ की है। तो एक ये बात भी बहुत क्लियर करनी ज़रूरी थी। तो एक 7th पॉइंट क्या है कि भाई देखो, अगर आप डिस्टेंस पे रह रहे हैं तो आप क्या कीजिए, जैसे कूलेंट मेरे को लग रहा है कि अब ये गर्मी में हीट कर रही है तो बहुत ज़्यादा इसको कूलेंट की ज़रूरत होगी। अगर आपका आसपास सर्विस सेंटर नहीं है तो देखिए, जैसे मैंने अब ये उनसे प्रॉपर ही परचेज़ ही कर लिया, एक कूलेंट का बॉक्स ये परचेज़ कर लिया मैंने, ये मेरे को 343 रुपीज़ के आसपास पड़ा। तो ये वाला कूलेंट यूज़ हो रहा है भाई 1 लीटर। आप इसकी बिलिंग करवा लीजिए, इसका एमआरपी मैं आपको दिखा देता हूँ,
हाँ ये 323 या 343 के आसपास ही पड़ रहा है। तो आप इसको खुद रिफ़िल कर सकते हैं, क्योंकि मेरे यहाँ से 160 किलोमीटर पड़ रहा है। तो मैं भाई ले आया था, जब भी कम होगा, लेवल डाउन होगा, तो मैं इस कूलेंट को यूज़ कर लूँगा। तो आप लोग भी इसको परचेज़ कर लीजिए अगर आपको परचेज़ करना है तो। अब एक पॉइंट की तरफ और मैं ध्यान दिलवाना चाहता हूँ। अब सबसे बड़ी इस बाइक में क्या चल रही है कि लोग बोल रहे हैं कि सर 16,000 किलोमीटर सर्विस टेन्योर बोला था, और अब इंजन रीफिल वगैरह, इंजन ऑयल रीफिल हो रहा है बार बार। कभी वो 200 रुपये का डाल रहे हैं, 100 ml डाल रहे हैं, कभी 60 ml। तो उस पर भी मैंने बहुत अच्छे से क्लैरिटी ली उनसे कि भाई हमें प्रॉपर बताइए ना ये सिस्टम क्या है। तो उन्होंने बताया कि सर आप जब भी 1000 किलोमीटर कवर कर लेंगे ना, तो बाइक में 20 ml, 10 ml, 15 ml फ्यूल डल इंजन ऑयल डलेगा ही डलेगा। वो आप अपने घर पे भी रिफ़िल कर लीजिए, आपको सर्विस सेंटर आगे कराना है तो आप सर्विस सेंटर रिफ़िल करवा लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फिर मैंने उनसे पूछा कि भाई 2 लीटर वाला तो बॉक्स मेरे को दे दीजिए। तो उन्होंने कहा कि सर 2 लीटर वाला भी हमारे पास बहुत कम है स्टॉक में। तो हमारे पास क्या है कि 100 ml की बोटल्स हैं। वो क्या है कि अगर आप जैसे ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं पे आप निकल गए हैं, 600-700 किलोमीटर की राइड आपने कर ली है, आना जाना हो गया है, और तो आप क्या कीजिए, आपके साथ कुछ उन्होंने शैशे बनाए हैं ये इस टाइप से। ये छोटी छोटी बोटल्स हैं भाई, ये 100 ml की बोटल्स हैं। इसकी कॉस्ट 115 रुपये ही है, 115 MRP है। तो उन्होंने ऑन MRP ही दी थी। तो भाई ये क्या है कि अगर आप जैसे निकल रहे हैं और प्रोल्यूब, इसके अंदर प्रोल्यूब का ही इंजन ऑयल है, तो आप ये कैरी कर सकते हैं 3-4 बोतलें। 1000 किलोमीटर पे ये डाल लीजिए, ये हाफ़ डलेगी शायद, 30 पता नहीं 40 ml डलता है। ये 100 ml की बोतल है। तो मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा हूँ किसी भी टाइप का, मैं जस्ट बोल रहा हूँ कि आप टूरिंग के लिए निकल रहे हैं तो थोड़ा बहुत ये 3-4 पैक, अपने 2-3 पैक छोटी छोटी बोतल हैं, तो इनको कैरी कर सकते हैं। कूलेंट भी आप कैरी कर सकते हैं, ऐसी बोतल खाली हो जाएगी तो इसमें कूलेंट डाल के आप कूलेंट भी कैरी कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी बाइक की हेल्थ के लिए, तो मैंने तो थोड़ा सा इन्वेस्ट कर दिया था भाई। मैंने 5-4 बोतल ली थी ये, कि मैं क्या बार बार रोज़ रोज़ अगर 1000 किलोमीटर के बाद यहाँ सर्विस सेंटर नहीं आने पड़ेगा, खुद से ही रिफ़िल हो जाएंगी। तो ये सही लगा कि कहीं पे भी जा रहे हैं तो 2 डाल लो बैग में, जितनी भी राइड वाइड है अपना कंप्लीट करो, वहीं ऑयल रिफ़िल कर लो, इंजन ऑयल। तो एक ये इसकी मेंटेनेंस को लेके ये बात हुई। और एक क्वेश्चन और मैंने ट्राइम्फ से वहाँ पे ट्राइम्फ के सर्विस सेंटर पे किया था। वो क्वेश्चन क्या था कि इसकी हैंडल बार, क्योंकि मेरी बाइक, मेरी शॉर्ट्स मैंने एक वीडियो डाली थी, हैंडल बार क्या था, गिर गई थी बाइक। तो भाई जो मैंने बोला कि वो हैंडल बार बेंट होगी, वो हैंडल बार बेंट नहीं होती। एक्चुअली वो क्या है कि वो ये चीज़ें बेंट हो जाती है, ये डिसलोकेट हो जाती हैं, ऊपर नीचे हो जाती हैं, तो इस वजह से वो बेंट होती हैं। और आपको मैं एक बहुत इन्फॉर्मेटिव बात बताता हूँ, एक बहुत ही ज़बरदस्त। वो क्या है कि जो स्पीड 400 का हैंडल बार है ना, उसकी कॉस्ट अप्रोक्स 3000 बोल रहे हैं, और जो स्क्रैम्बलर 400X का है वो 800 का है भाई। इतना ज़्यादा डिफरेंस है हैंडल बार के प्राइस में। तो थैंक यू गाइस, स्टे कनेक्टेड टू माय चैनल बाइज्ड वर्सेस अनबाइज्ड रिव्यूज़। और ये था मेरा एक, मैंने जो आपको बताया कि शिम की, अगर ये वो जो आवाज़ आ रही है अलग से, वो शिम जो है एडजस्ट नहीं है इसके अंदर, और शिम की वजह से आ रही है। तो मैंने आपको सॉल्यूशन भी बता दिया कि कैसे सॉल्यूशन होगा। अगर तब भी नहीं हो रहा है तो आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे चैनल के हैंडल पे, बाइज्ड वर्सेस अनबाइज्ड रिव्यूज़ पे। और अगर आपको फ्यूचर में कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं आपके लिए ऑलवेज़ अवेलेबल हूँ हेल्प करने के लिए भाई। यही इसीलिए ये चैनल वैनल बनाते हैं लोग, इसीलिए ग्रुप्स बनते हैं कि एक दूसरे की हेल्प हो जाए अगर कोई प्रॉब्लम फेस कर रहा है तो थैंक यू गाइस, स्टे कनेक्टेड टू माय चैनल बाइज्ड वर्सेस अनबाइज्ड रिव्यू, और ड्राइव सेफ। थैंक यू सो मच।